हेलो दोस्तों, आज मैं आपको मोंटीकॉप टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो मैनकाइंड कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। इस टैबलेट का प्रयोग एलर्जिक जुखाम, खांसी, बार बार छींके आना आदि की समस्याओं के लिए किया जाता है। किसी भी दवा का प्रयोग बिना डॉक्टरी सलाह के न करें। ये वीडियो केवल जानकारी पर्पज से बनाया गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमें फॉलो करें, कमेंट करें।